Hello. Figures of speech, session number 3. All right. Which means we have already done around 10 good ones. And in this, again, we add 5 to it. And अब हमारे बीच कोई दरिया नहीं है, मैं और आप बस. That is it. We don't need anything else. And we get going. पहले लिस्ट देख लेते हैं आज होना क्या क्या है. कैटेगरीज दे आर मेटाफर, सबसे सिंपल. मेटोनिमी, ऑल राइट. पैराडॉक्स, रीजनिंग में आएगा. ऑक्सीमोरॉन, वी ऑल नो इट. एंड ओनोमैटोपोएया, इसको तो पढ़ने में दिक्कत हो रहा था ओनोमैटोपोएया, बट एनीवे आई फाउंड अ वे टू से द वर्ड आउट. ओके, सो स्टार्ट द फर्स्ट वन, मेटाफर. Beta, pretty simple. Metaphor is when there is a comparison made between two different things which share something in common. दो अलग चीज है बट उनका कोई क्वालिटी कॉमन होगा बेसिकली, तब वो मेटाफर हो जाता है. सेम चीज, इफ नॉट एग्जैक्टली द सेम, देन एक और कंपैरिजन का टूल है हमारे पास, दैट इज सिमिली. उसकी बात फिर कभी करेंगे, अभी मेटाफर समझ लिया हमने. ओके, द वर्ल्ड इज योर ऑयस्टर. दुनिया और ऑयस्टर. ऑयस्टर वो मोलस्क होते हैं. ये सबसे पहले शेक्सपियर का कोई प्ले था, ऑब्वियसली बहुत कुछ सबसे पहले वहीं से आई है. तो उसमें एक बंदा था, बोलता है विल नॉट गिव यू अ सिंगल पेनी और समथिंग लाइक दैट, कि नहीं दूंगा उधार तुमको. तो जो पैसा मांग रहा था ना, उसने बोला इन दैट केस द वर्ल्ड इज माय ऑयस्टर, मींस आई विल डू एनीथिंग, आई हैव ऑल द ऑप्शंस इन द वर्ल्ड, आई विल यूज माय स्वॉर्ड टू गेट इट. तो वहां से आया द वर्ल्ड इज योर ऑयस्टर. नंबर 2, शी वॉज द शाइनिंग स्टार ऑफ द टैलेंट शो, मतलब हाईलाइट ऑफ द talent show. His eyes were eyes. दो वर्ड्स हैं, थोड़ा जो है यूसेज भी, some other figure of speech may also have been used, बट यहां पे क्या है, आइज को किस कंपेयर किया, आइज के साथ, मतलब cold, emotionless, I think so. Okay, so this was metaphor. Okay, heart of stone, हाँ वही वाला, exactly right. Metonymy, okay, is when a phrase is replaced with another which has a similar meaning used to describe something in an indirect मैनर. क्या कह रहा है कि एक कोई फ्रेज है, उसको रिप्लेस किया दूसरे से जिसका मीनिंग लगभग सिमिलर है, लेकिन इनडायरेक्ट वे में उसको डिस्क्राइब करता है. जैसे यू हैव द सेंटेंस दैट सेज द मोस्ट पॉपुलर एग्जांपल ऑफ मेटोनिमी, द पेन इज माइटियर देन द स्वॉर्ड. आउट हियर पेन मींस द इंटेलेक्चुअल पावर एंड द स्वॉर्ड मींस ब्रूट मिलिट्री फोर्स. तो कह रहा है कि जो इंटेलेक्ट है वो हमेशा भारी पड़ेगा किस पे, फिजिकल force way. Okay, the pen is mightier than the sword. The pen stands for something, it describes something indirectly, and the sword also describes something indirectly. तो ये बड़ा example हो गया हमारा metonymy का. Okay, we have more examples coming in. The arrogant movie star was rightly sent to the big house. Now out here एक term जो आ रहा है हमारे सामने, that is the big house. Big house basically means jail. अगर ऑस्ट्रेलियन होता है तो बोलता है jail. Alright, big house जेल डिस्क्राइब करने के लिए यू एक अलग टर्म यूज कर लिया उन्होंने. टेल मी अबाउट योर फर्स्ट डेट, आई एम ऑल इयर्स. अगर कोई पेरेंट ऐसा बोले, बेटा कुछ मत बताइयो, हाँ कभी कभी आप कैरियर अवे आते हैं, सब शेयर कर लेते हैं. ओके, हाँ आई एम ऑल इयर्स मतलब बताओ, मैं फुल अटेंशन के साथ सुनना है मुझे. ओके, अगेन आई एम ऑल इयर्स. एग्जाम्पल ऑफ मेटोनिमी. यू टर्न आउट टू बी क्वाइट अ सिल्वर फॉक्स. ओह, सिल्वर फॉक्स, a very attractive kind of old man. मतलब अब क्या ही बताऊं मैं. Okay, हाँ, you turned out to be quite a silver fox. Silver fox, attractive, not exactly old, but yeah, old. The think tank needs some new blood if they are to survive the onslaught. एक बार सारे मार्क कर लेते हैं just for comfort. The arrogant movie star was rightly sent to the big house. जेल हो गया भाई. Tell me about your first date, I'm all ears. You turned out to be quite a silver fox, attractive old person. The think tank needs some new blood if they are to survive the onslaught. New blood means उनको नए बंदे, energetic बंदे चाहिए अगर उन्होंने competition का onslaught झेल पाना है तो. So that was metonymy. Do we have any more examples? Okay. Onomatopoeia, बहुत simple है बेटा. तो is a word which resembles the sound it is describing. Okay, जैसे कार्टून्स में, अब कार्टून्स कह रहा हूं, कॉमिक्स में पहले जो बंदूक के लिए वो जो गोलियां चलती थी उसके लिए आता था रैट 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 रैट, एंड कोई फिसल के गिरता था तो ओह छपाक.
फिसलना। ओके, सो जो साउंड होता था उसी को डिस्क्राइब करने की कोशिश करते थे, दैट इज ओनोमेटोपोइया। द सिजलर सिजल्ड इन द पैन। यार सिजलर ना बड़ा मेरे को हाइप लगता है, इतना टेस्टी तो होता भी नहीं है, या मे बी आई हैवंट हैड द राइट वन बेसिकली। हाँ, ग्लैमर बहुत होता है, वो करके लाते हैं सामने हमारे। सिजलर सिजल्ड इन द पैन, द सिजलर सिजल्ड, आवाज डिस्क्राइब कर रहा है। More examples we have, yes, machine noises, honk, beep, vroom, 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 clang, zap, boing. Animal noises, cuckoo, whippoorwill, whooping crane, chickadee. Impact, ये noises हैं basically animals ही हैं ये. Impact sounds, boom, boom, crash, whack. Sounds of the voice, shh, giggle, growl, whine, murmur, blurt, whisper, hiss. आप देख रहे हो, दिस इज ऑल ओनोमेटोपोइया। ये साउंड को ही डिस्क्राइब करने का कोशिश कर रहे हैं लगातार। नेक्स्ट, नेचर साउंड्स, स्प्लैश, ड्रिप, स्प्रे, वूश, बज एंड रसल। ओके, सो दीज आर सम एग्जांपल्स ऑफ ओनोमेटोपोइया। ओके, तो क्या क्या हो गया यार, मेटाफर हो गया, ओनोमेटोपोइया हो गया, मेटोनिमी हो गया, 3 तो हो गए हमारे दोस्त। नेक्स्ट, ऑक्सीमोरॉन, 2 opposite words put together for decorative purposes, I think, is when 2 words in a phrase contradict one another. ग्रामर गलत है यहां पे, contradict each other. All right, and this is used only for decorative purposes. कोई खास इसका और काम नहीं होता है। Our farewell was bittersweet. ओहो, जिनका कोविड में फेयरवेल हुआ वो तो मिस कर गए, उनका मुलाकात ही नहीं हो पाई, क्या करें, निकल गए। जो बाद में हुआ उनके, दे वर स्टिल लकी फेलोज कि भाई चलो फेयरवेल में मिले तो सज धज के। ही वॉज हैप्पीली मैरिड, ईदर यू आर हैप्पी और यू मैरिड। ऑक्सीमोरॉन, माय वाइफ वॉचेस द वीडियोस बाय द वे। अब पता नहीं, मतलब ठीक है, बट नाउ शादी हो गया, काफी साल हो गए, तो मतलब डर तो नहीं लग, मतलब ठीक है, जाने दो यार। इट इज oxymoron, 2 opposite words used for decorative purposes. All right, this was the 4th one. Do we have any more examples? Paradox. Paradox मैंने किसी ने समझाया था, it is a self contradictory statement, एक ऐसा statement जो खुद को ही contradict कर रहा है। I always like example मैंने दिया था। By the way, formally is a statement which contradicts itself. Okay. Deep down, Anna is really shallow and it is the beginning of the end. अब वो कह रहा है deep down, Anna is really shallow. It is the beginning of the end. A statement that contradicts itself. मतलब deep down जाएंगे अगर आप, तो वहां पे वो shallow है, इसका क्या मतलब हुआ भाई? और end हो रहे वाला है, मतलब end की शुरुआत, end की शुरुआत। All right, fine. तो एक बार लिख लेते हैं यार, ताकि थोड़ा ध्यान रहे हमको, एटलीस्ट मुझे ध्यान रहे, आपको तो ध्यान रहेगा। वी हैड पैराडॉक्स, वी हैड मेटोनिमी, वी हैड ऑक्सीमोरॉन, देन पहला वाला ऑफ कोर्स वाज मेटाफर, और फिर बस मैं ओनोमेटो ही लिख के छोड़ देता हूं क्योंकि इसके बाद की स्पेलिंग मेरे को आती नहीं है, POE है शायद। ऑलराइट, सो ये 5 है हमारे पास बेटा। ऑलराइट, सो नाउ व्हाट वी हैव चेंज्ड इन दिस वन इज दैट टुडे वी आर गोइंग टू डू सम एक्सरसाइज एज वेल। क्या करेंगे, ये करेंगे, पहचानो। इज देयर अ पॉसिबिलिटी दैट दिस ईयर वी विल हियर द पिटर पैटर ऑफ टाइनी फीट? बेसिकली भाई शादी हुए 4 साल हो गए, हमें पोता कब दोगी? हाँ, ये वाला जो होता है। ऑलराइट, हाँ, इज देयर अ पॉसिबिलिटी दैट दिस ईयर वी विल हियर द पिटर पैटर? बेटा साउंड का ना सिर्फ एक ही था हमारे पास, एंड दैट वाज ओनोमेटोपोइया। सो दिस वन इज ओनोमेटोपोइया। ऑलराइट, फाइन। नंबर 2, ebony and ivory live together in perfect harmony side by side on my piano keyboard. Oh Lord, why don't we? इसमें 2 यूज हुआ है। You have used 2 figures of speech. एक हमने पहले किया था, एक हमने आज किया है। अब यहां पे क्या है ना, इफ यू टेक नोट, आइवरी एंड एबनी, दे आर बेसिकली टॉकिंग अबाउट द बिगर पिक्चर दैट द ब्लैक्स एंड द व्हाइट्स। ओके, तो अब बेटा अगर आप देखो तो ये तो हो गया हमारा
metonymy. Okay, and oh Lord, address कर रहे हैं, it could be God as well, right? So this was apostrophe. So we have used two figures of speech in this particular sentence. Okay, now number 3. The alligator's teeth are white daggers. The alligator's teeth are, okay, हाँ नीचे था, मैं ऊपर देख रहा हूं. The alligator's teeth are white daggers. Okay, now इन्होंने क्या किया है? They have, if you are smart enough, you would know, they have simply compared this to this. तो ये ले दे के क्या बचा? This will be a metaphor. Comparison हो रहा है. All right. Two different things which have something in common. तेज धार. Yes. Number 4. A heart of stone. Oh, come on. It is a metaphor. We don't waste any more time here. Okay. चलो भाई. और कुछ तो नहीं है. Was the result of the previous unfortunate events in her life. पुराने धोखे मिले थे तो दिल पत्थर का हो गया भाई. पत्थर के सनम. Yep. तुझे हमने. Number 5. I think authors can get into a lot of trouble viewing the subject matter as their tough. Okay. मैदान, ये हमारा इलाका है, तो दूसरा बोलता है इलाका कुत्तों का होता है, बोलता हम कुत्ते ही हैं, क्या कर लोगे? यस, टफ. सीधी बात है बेटा. दे आर यूजिंग द वर्ड टफ टू एक्सप्लेन कि भाई ये हमारा मैदान है, हमारा फील्ड है. ऑब्वियसली द आंसर फॉर दिस वन विल बी मेटोनिमी. तो एक बार जरा फटाक से रिवाइज करते हैं फर्स्ट 5 को. दिस वाज, सॉरी, this was onomatopoeia, this was metonymy, this was metaphor, this again was metaphor, and the 5th one was again metonymy. Okay, तो ये 5 यहां हो गया. We move ahead, next 5, whatever, next. The computers at school are old dinosaurs. The computers at school are old dinosaurs. All right, बताओ भाई. I think computers compared with old, वो सेलेरॉन चला रहे होंगे, वो पुराने वाले, ऑन करो 1.5 घंटे में ऑन होता है, हाँ वही वाला. तो आउट हियर सिंपली कंपैरिजन किया है. इट इज अ मेटाफर. ऑलराइट, नेक्स्ट वन. God has given such brave soldiers to this crown that if they do not frighten our neighbors, at least they prevent us from being frightened by them. Okay. Now in this entire sentence आप देखो एक चीज समझ नहीं आ रही है कि वो है भाई किसको soldiers दिए हैं? Crown को. So crown basically is the leadership. That was the Queen of England, या कहीं का king होगा, जो भी कुछ है. Okay. So this is an example of metonymy. Okay. Number 8. If you are going through hell, keep going. विंस्टन चर्चिल. बोलता बंदा बढ़िया था यार. मेरे ख्याल से पिछले 3 सेशंस में चर्चिल सर आए हमारे. ओके, तो ही सेज इफ यू आर गोइंग थ्रू हेल, कीप गोइंग. अगर आप बुरे वक्त से गुजर रहे हैं तो गुजर जाइए. डोंट स्टॉप, जस्ट कीप मूविंग. जैसे आपका स्ट्रगल है भाई 30-40 डेज का, गोइंग थ्रू हेल, निकल ही जाएंगे यार, ऐसा क्या है? ऑलराइट, सो इफ यू आर गोइंग थ्रू हेल, अगेन मीन्स डिफिकल्ट टाइम्स, तो दिस इज अगेन अ metonymy. Okay. Number 9. He has become an extremely unpopular celebrity. Okay. He has become an extremely unpopular celebrity. आप देखो यहाँ पे कुछ opposites हैं क्या? He is a celebrity and he is also unpopular. Basically popular होता है बंदा तब celebrity बनता है. जैसे मैं popular नहीं हूँ तो I'm not a celebrity. हाँ, by the way मैं unpopular भी नहीं हूँ. दोनों होता ना, some people go under the radar. ओ कोई पहचानता नहीं, बस वही. यहां पे बेटा 2 ऑपोजिट्स यूज किया है. दिस इज परहैप्स द फर्स्ट एग्जांपल इन द एक्सरसाइज, दैट इज ऑफ ऑक्सीमोरॉन. एक तो था ही वाज हैप्पीली मैरिड, तो वो मैं एडिट कर दूंगा. अरे फिर बोल दिया यार, 2 बार एडिट करना. ऑलराइट, एक बार फिर से देख लेते हैं बेटा. लेट अस जस्ट मार्क ऑल ऑफ देम. द कंप्यूटर्स एट स्कूल, दिस वाज मेटाफर. Crown, this was metonymy. If you are going through hell, this was again metonymy. Number 9 was an oxymoron. Okay, we move ahead. Number 10, this sentence is false.
दिस सेंटेंस इज फॉल्स, ये सेंटेंस गलत है, वो गलत है तो सही है, तो सही है तो गलत है। अब समझ गया हो गया यार ये क्या है। इट इज अ सेल्फ कॉन्ट्रोडिक्टरी स्टेटमेंट, इट इज अ paradox. All right. Number 11, he was forced to stand down from his position as president. Again, he was forced to stand down. अरे stand up होता है, वो कह रहा है stand down. So this is ideally again an example of an oxymoron. Next, number 12. I ordered online proofreading services with the click of a mouse. Okay, आजकल तो सब chat GPT है बॉस. I think this is probably the last 1-2 years of my physical teaching. इसके बाद तो आपको मेरी जरूरत पड़ेगी नहीं. You will go to artificial intelligence. सारे जवाब हैं उसके पास आपके लेवल के. All right. I ordered online proofreading services with the click. ये आवाज आता है ना. This is onomatopoeia. Okay, number 13. Have you ever played an Oculus Rift? It's a virtual reality system. Okay, again, अब आप इतने smart हो. I think now you would have figured it out, यार. Have you ever played an Oculus Rift? It's a virtual reality. यार या तो virtual है या reality है. We're all part of virtual, digital, real world. Okay, so the answer here again is oxymoron. Okay, we move ahead to number 14. The snakes in the pit hissed menacingly. आवाज निकाली. All right, आवाज निकाली, सीधी सी बात है. It becomes onomatopoeia. Okay, so एक बार I think इसके मार्क कर लेते हैं. The sentence false is a paradox. Okay, he was forced to stand down. Stand down is oxymoron. I ordered, click, onomatopoeia. And 13, have you ever played an Oculus? It is a virtual reality. This is again an oxymoron. So this was 10, 11, 12, 13 and 14. If we have more, we just check. You want a friend in Washington, get a dog. If you want a friend in Washington, वहां कोई किसी का सगा नहीं है बॉस. कहां पे? Washington means जो इनका पॉलिटिकल हेडक्वार्टर है. ओके, सो अगेन अगर आप बेटा इसको लेते हो तो देख फिर से वापस हम कहां चले गए. वी हैव गॉन बैक टू मेटोनिमी, बिकॉज वॉशिंगटन यहां पे इज यूज्ड टू डिस्क्राइब समथिंग इनडायरेक्टली एंड दैट इज द पॉलिटिकल कैपिटल. Number 16. If I know one thing, it's that I know nothing. If you know nothing, how the hell do you know one thing? Yes, smart people. Paradox, self-contradictory statement. Number 17. All animals are equal, but some animals are more equal than others. ये जॉर्ज ऑरवेल की किताब थी एनिमल फार्म. आई एम श्योर कुछ बच्चों ने आपने पढ़ी होगी बेटा. नहीं पढ़ी है तो पढ़ना कभी जाके. ओके, डिसेंट बुक, क्लासिक है एक्चुअली. ऑल एनिमल्स आर इक्वल बट सम एनिमल्स आर मोर इक्वल देन अदर्स. आर इक्वल, मोर इक्वल नहीं समझे भाई, पैराडॉक्स हो गया. इट इज अ पैराडॉक्स. या तो इक्वल है या नहीं है. व्हाट इज मोर इक्वल देन अदर्स? Number 18, he slashed his ex-girlfriend's tires and felt a strong surge. ओ भाई कुछ कर नहीं पा रहा तो जाके गाड़ी के पहिए उसने स्लैश कर दिए. लेकिन बाद में उसको अफसोस हुआ, क्या है अच्छी लड़की तो थी, बेकार में ऐसा कर दिया, नहीं करना चाहिए था, बहुत बुरी बात है. अरे बाबू, टायर जो भी था ना वो तो तुमने अब काट कूट के हवा निकाल ही दिया उसका. और एक टर्म यहां पे यूज किया है दैट इज स्लैश. वो तो अच्छा हुआ टायर स्लैश किया. लोग कलाइयां नसें काट ले रहे हैं भाई आजकल जमाने में. आजकल नहीं, वैसे बरसों से होता है ऐसा. ऑलराइट बेटा, दिस इज onomatopoeia. Okay, number 19. Her singing was enough to raise the living dead. ये तो मेरे ऐसा गायक है, मैं गा दूं ना तो मुर्दा भी उठ के बैठ जाए. भाई मत गा, मैं दोबारा मर जाऊंगा. Her singing was enough to raise the living dead happens to be an oxymoron. क्योंकि दो ऑपोजिट वर्ड्स हमने यूज किए हैं. यहां स्लैश यूज किया था तो दिस was onomatopoeia. All animals, this was a paradox. And if I know one thing, this again was a paradox. So 19, राउंड ऑफ करते हैं.
नहीं करूंगा. टाइम फॉर वाइन. ऑलराइट, ऑलराइट. यूजुअली मुझे पता है आप लोग रात को ही वीडियोस देखते हो और यूजुअली मैं रात को ही रिकॉर्ड करता हूं. ऑलराइट, सो टाइम फॉर वाइन. इन योर केस आई डोंट नो, इन माय केस आई डोंट ड्रिंक अल्कोहल. दैट इज ओके. वैसे तो पानी पीते हैं भाई. सो फाइन बेटा, दिस वाज फिगर्स ऑफ स्पीच का थर्ड सेशन था. 15 हो गए हैं और आपके एग्जाम के पर्पज से आई थिंक वी आर डूइंग रीजनेबली ओके. सिंपल वाले हैं, इन्हीं में से कुछ ना कुछ आ जाएगा. तो जस्ट टेक केयर, कीप रिवाइजिंग एंड कीप वर्किंग हार्ड. डोंट टेक वाइन बिफोर यू गो टू स्लीप. बाय बाय.